हेलो दोस्तों, ई रिक्शा कंट्रोलर आए हुए हैं। देखिए रिपेयर पूरा करके आपको दिखा रहे हैं और इसमें क्या क्या खराबी है वो भी देख लीजिए और किस तरीके से ये ठीक किया जाता है। ये देखिए हमने खोल लिए हैं। इनका कहना है कि लोहे का कहीं गाड़ी में वेल्डिंग कर रहे थे तभी ये खराब हुआ है। कोर्स करना चाहते हैं दोस्तों तो व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, आप व्हाट्सअप कीजिए। हमारे यहाँ पे पूरा काम सिखाने का पूरा सब कुछ है। अगर रह के काम सीखना चाहते हैं तो भी, और अगर आपको थोड़ा बहुत काम आता है, इसके बारे में थोड़ा नॉलेज है, तो आप 1 महीना के अंदर आपको सब कुछ कंट्रोलर, चार्जर, महिंद्रा कंट्रोलर, चार्जर, सब कुछ आपको सिखाया जाएगा। ई रिक्शा के जितने भी कंट्रोलर हैं सारे मॉडल के काम आप कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे पूरा आईसी पास्ट हुआ है, ये डायोड का टुकड़ा पड़ा हुआ है, ये पूरा जला हुआ है, देख ही सकते हैं पूरा। ये डायोड भी शॉर्ट है। इसमें बहुत कुछ खराबी मिल रहा है दोस्तों। आईसी तो देख ही सकते हैं फटा हुआ है। पहले तो आईसी चेंज करके आपको दिखा रहे हैं। 78012 जो भी है वो भी खराब है, डायोड खराब है, आईसी खराब है। और क्या क्या मिल रहा है देखिए, पूरा वीडियो देखिएगा दोस्तों। ये आईसी खोलने का तरीका ये देख लीजिए। ये 78505 ये भी फटा हुआ है, देख ही सकते हैं। टूट के निकल गया। इस तरफ डायोड लगा हुआ है। M7 पूरा खोल ले रहे हैं, काम करने में थोड़ा आसान होगा। बहुत कुछ खराब मिल रहा है इसलिए इसे खोल रहे हैं पूरा। अगर आप लोग काम सीखना चाहते हैं दोस्तों तो व्हाट्सअप नंबर पहले दिया हुआ है, उसमें व्हाट्सअप कीजिए। यहाँ पे अगर आप दूर से आते हैं तो रहने की भी व्यवस्था है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगा। कुछ ही दिनों के अंदर ये हमारा यहाँ पे ट्रेनिंग चालू हो जाएगा। कंट्रोलर, मोटर और महिंद्रा का अभी नया जो आए हैं चार्जर, सब कुछ सिखा दिया जाएगा। इस तरीके से लगाया जाता है। देखिए साइड को पहले से जो है बराबर कीजिए पिनों को, उसके बाद एक तरफ से इसी तरीके से देखिए बड़ा वाला आयरन से हम इसे लगा रहे हैं। छोटा आयरन से कई लोग लगाते हैं। अगर हम यहाँ पे हीट गन यूज ना करें तो भी ये आईसी बैठ जाएगा। और इस तरीके से आप बिठाए तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से आईसी को चेंज किया हमने। पूरा टेस्ट करके भी आपको दिखाएंगे। वीडियो में बने रहिए। किस तरीके से आईसी चेंज होता है देख ही सकते हैं। चेक कर लीजिएगा कहीं पे शॉर्ट तो नहीं हुआ है, ये देखना ज़रूरी है। और M7
इस तरफ डायोड जो है उड़ा हुआ है, इसे भी हमने नया डाल दिए हैं। अगर आप लोग काम सीखना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कीजिएगा, अपना एड्रेस डालिएगा, कहाँ से हैं आप, उसके बाद कॉल बैक किया जाएगा। अठहत्तर 012 है 5 वोल्ट के लिए। बहुत कुछ खराब हुआ है, देख ही सकते हैं। ये एकदम नया कंट्रोलर है। ये आप खराब हुए हैं, आपका इनका कहना है कि गाड़ी में वेल्डिंग कर रहे थे। एक बात ध्यान रखिए, वेल्डिंग करने समय आपको बैटरी का कनेक्शन तो पहले खोलना है, उसके बाद कीजिएगा, नहीं तो इस तरीके से आपका नया कंट्रोलर ख़राब हो गए हैं दोस्तों। इस तरीके से क्लीन कीजिए। इस तरीके से हीट देने का कारण दोस्तों, जो थिनर से हमने जो सफाई किए हैं, और कहीं पे थोड़ा जमा हुआ हो तो ये हीट से वो निकल जाता है, इसीलिए थोड़ा सा हीट दे रहे हैं। थिनर में पानी मिलावट होता है। आइए इसे टेस्ट कर रहे हैं। पहले वीडियो में देखे हैं दोस्त लोग, जो यहाँ पे कनेक्शन हम लोग कर रहे हैं, पूरा सेटअप बना हुआ है, पहले भी आपको दिखाए हैं। इसी में टेस्ट हो जाएगा एम्पियर कितना है, पूरा टेस्ट हो जाएगा। देखिए फुल लोड देके आपको टेस्ट करके दिखाएंगे। अब ठीक हुआ है कि नहीं वो भी हमें मालूम नहीं है, अभी पूरा टेस्ट कर लिए हैं, सब कुछ सही दिखा रहे हैं, अब टेस्ट बाकी है। चलना चाहिए 100%। चला के दिखा रहे हैं आपको। वोल्टेज भी चेक करना है, पहले चेक कर ले रहे हैं, उसके बाद सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। 5 वोल्ट यहाँ पे 4.3 वोल्ट, सब कुछ सही दिखा रहा है। इसे टेस्ट करना है, पहले वोल्टेज चेक कर रहे हैं सही दिखा रहे कि नहीं। यहाँ पे दिखे हमने, देखते हैं इसे स्टार्ट करके। नीचे की तरफ मोटर है, ऑन तो हो गया दोस्तों। अब इसे फुल लोड देके टेस्ट करना है। कितना एम्पियर में चल पाता है, दोबारा खराब हो या ना हो, इसलिए पूरा फुल लोड देके टेस्ट किया जाता है। खाली में तो ऐसे ही चल जाता है, कोई भी कंट्रोलर लोड देने के बाद अंदाज़ा लग जाता है कि हाँ ये चल पाएगा कि नहीं।
बहुत बढ़िया चल रहा है दोस्तों। थैंक यू सो मच पूरा वीडियो देखने के लिए।